घुंगुड़ी हूँ गोटे भल निद्रार परिचय नुहे आपड़ा जानवा दरकार। समस्त गोटे भ्रांत धारणा अच्छी जे जहाँ घुंगुड़ी हूँ से भल भाव शोपारुची से हूँ साउंड स्लीप किंतु से हूँ ठीक नुहे। आपड़ देखिए आप घरे आपणकर पड़िशा घरे घुंगुड़ी बहुत गोटे कमन आजिकल हो गला। आसतु आम घुंगुड़ी विषय आज आलोचना करवा। घुंगुड़ी कहीं हुए तार कारण जो कौन कौन अच्छी से अनुसार तार उपचार कौन, घुंगुड़ी जदि आप ट्रिटमेंट न करेंगे तार परिणाम कौन हो पारे तो विस्तृत भाव में आलोचना करवा। नमस्कार, मु डाक्टर प्रदीप्त रंजन साहू, ENT स्पेशलिस्ट, प्रोफेसर इन किम्स हॉस्पिटल। आज घुंगुड़ी बा स्नोरिंग विषय किसी आलोचना करवा। घुंगुड़ी कौन प्रथम कहूँ, आम निश्वास नेला बेले नाकरू आमर फुसफुस पर्यंत जो वायु जाऊँगी सेटा को पवन नली कहती। से पवन नलीर से जो वाल जदि कंपन सृष्टि कर शोला बेले तेबे घुंगुड़ी हम, किंबा से पवन नलीर जदि बाटटा छोट हो तेबे भी घुंगुड़ी हम। तो यहाँ हूँ घुंगुड़ीर पैथोफिजियोलॉजी कहती मेडिकल टर्म रे। तापर हूँ घुंगुड़ी दि प्रकार, गोटे हूँ सिंपल स्नोरिंग जोटा कहती साधा घुंगुड़ी, आ गोटे कहती स्लीप अपनिया। साधा घुंगुड़ी क्या कहती, आपड़ किसी काम अधिक करदे गोटे दिन टायर्ड हो गले घरे आसिक शोले ओकेजनाल घुंगुड़ी है तो से घुंगुड़ी हूँ ट्रिटमेंट दरकार नहीं, से हूँ साधा घुंगुड़ी। आउ गोटे घुंगुड़ी अच्छी कहती स्लीप अपनिया, जहाँ कहती ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया। से घुंगुड़ी ट्रिटमेंट दरकार, कारण से घुंगुड़ी यदि ट्रिटमेंट न करेंगे तार बहुत गुड़े बैड कन्सिक्वेंस अच्छी। तो से घुंगुड़ी जानवे केमती, मुझे गोटे करके देखी दूसरी गोटे एबे से घुंगुड़ी आप जानवे केमती। जिते बड़े लोक शोई देखिए से घुंगुड़ी मारुथिबे मझे हठात 5 सेकेंड 10 सेकेंड रही से घुंगुड़ी, तापर पुणी आउ थे स्टार्ट हम। देखिए से कहती ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया और स्लीप अपनिया। गोटे देखूँ देखते आप गोटे डेमो कला भाया। देखते मुझे गोटे मझे गोटे पज देली रहीगली 10 सेकेंड, से कहते हैं मेडिकल टर्म आप्निया। सो घुंगुड़ी हवा समय जदि से आपनिक एपिसोड रही हठात रही इमिडिएटली घुंगुड़ी आउ थे स्टार्ट हो जानवे से घुंगुड़ी ट्रिटमेंट दरकार। से कहते ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया। से रही कौन हुए, से रही 4टा जिनस हुए लोकंर। से लोक मैंने देखिए राति शोबे सका उठला फ्रेश लगनी आउ थे शोया इच्छा हुए गोटे जिनस। सेकेंड हूँ दिन बेले निद पुणी लगे टिके जदि किसी पवन बाजिज कि भल एनवायरनमेंट इमिडिएटली से शोई पड़े। तृतीयटी हूँ से वर्क प्लेस रे घुंगुड़ी हवा जो दिन राति घुंगुड़ी हवा जो वर्क प्लेस रे से कनसेंट्रेट कर पारती। तो से प्रोडक्टिविटी कमी जाए, वर्क प्रोडक्टिविटी कमी जाए। से कौन हम इरिटेबिलिटी रुहे, चिड़चिड़ रुहे, तापर लास्ट को डिप्रेशन आसे। ये जिनसटा जदि आपंकर अच्छी आउ से पेसेंट माने प्राय तो देखिए टी मोटा था ओबेज था तो आप जानवे जो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया तार ट्रिटमेंट दरकार। मु कारण कहूँ कौन कौन जो घुंगुड़ी हुए। प्रथमटी हूँ वेट गेन जोड़ा कहती मेदबहुलता सेटा। सेकेंड हूँ नाकर किसी यदि प्रॉब्लम रहा, नाक जदि बंद रहा, नाकर किसी यदि हाड़ बंका अच्छी, नाकर किसी यदि आलर्जी अच्छी, किसी मांस पड़ी तेरे नाकर निश्वास जाई पारे तेरे हूँ घुंगुड़ी हुए। तृतीयटी हूँ तंटीरे जदि किसी प्रॉब्लम रहा, छोट छुआंकर देखिए यदि पार्टी खोला कर शोचती घुंगुड़ी हूँ तेरे हूँ एडेनॉइड कि टंसिल थी से देखा दरकार। बड़ लोकंर तंटीर प्रॉब्लम हूँ जो पार्टी भितर बा तंटी भितर जो मांसपेशी अच्छी से धीरे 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 शिथिल हो जाए। शिथिल होगापर तेज भाइब्रेशन कंपन बहुत हुए जोटा कि आप घुंगुड़ी दिखे। यहाँ हूँ बड़ लोक मान गोटे कमन कारण अच्छे घुंगुड़ी हाँपाई। आमे घुंगुड़ी कहीं ट्रिटमेंट करवा लाइटली कहीं नबानी, तार कन्सिक्वेन्सी कौन जदि आप घुंगुड़ी को ट्रिटमेंट न करेंगे। फास्ट हूँ आपंकर गोटे हूँ सोशल इंपैक्ट पड़ो। सोशल इंपैक्ट कौन है, आप वर्क प्रोडक्टिविटी हो पारे, कम भलसे करें, इरिटेबिलिटी रहा, डिप्रेशन और एंजाइटी आसो जोटा कुछ बहुत बड़ जिनसटा। सेकेंड हूँ जदि आपंकर घुंगुड़ी आप ट्रिटमेंट न करेंगे
देखिए आपंकर ब्लड प्रेशर बढ़ी जदि ब्लड प्रेशर थी भी भलसे कंट्रोल हो नथिबो धीरे धीरे ब्लड प्रेशर टैबलेट बढ़ी बढ़ी जाउथिबो। सेकंड होची डायबिटीज आपन को होइजिवो। तृतीयटी होची आपनकर कोलेस्ट्रॉल नथिले देखिए कोलेस्ट्रॉल भी धीरे धीरे बढ़ी बढ़ी जीवो। चतुर्थटी जोटा कि बहुत इंपोर्टेंट गोटे अच्छी प्रेशर सेटा कहते पल्मोनारी हाइपरटेंशन सेटा रहिले आपनकर हार्ट ऊपर इफेक्ट पड़े आपनकर कार्डियक प्रॉब्लम होबार बहुत चांसेस अछि। तो यही कारण पे आपनकर घुंगुड़ी ट्रीटमेंट करिया बहुत जरूरी। एबे घुंगुड़ीर उपचार केमती करिबा बा ट्रीटमेंट केमती करिबा गोटे होची घर उपचार मु आपन कहि दउची सेटा होची सबुठ इंपोर्टेंट आपन पे। सबुठ फास्ट होची वेट रिडक्शन करिवे। आपण एक्सरसाइज करथंतु कि डायटिशियन सहित कंसल्ट करंतु किंतु वेट रिडक्शन करेंगे बट वार टू वार बेसिस आपन करिया पड़िबो। एटा बहुत इंपोर्टेंट लोक बहुत एटा लाइटली नियंती। सेकंड होची लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन कौन होची आपन मॉर्निंग वॉक करेंगे आपन स्लीप टाइम ठीक रखिबे फूड हैबिट ठीक रखिबे सेटा होची लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। थर्ड सबुठ इंपोर्टेंट सेटा कहंती स्लीप हाइजीन। स्लीप हाइजीन माने कौन फास्ट होची राति रे जो मानकर घुंगुड़ी होची से माने बाँ पटुकू कि डाहाण पटुक कड़ माड़ी शोबे हेटा होची पोजिशन। सेटा शोले आपको ऑक्सीजन ठीक रे जीवो आपन प्रेशर कम पड़िबो सीधा चित होकि शोबेनी। द्वितीयटी होची राति रे शोइबार 2 घंटा आगुरु खाइबे टिके गैप देबे 2 घंटा खाइके संगे संगे शोइबेनी। राति रे जो खाद्य खाइबे डिनर सेटा स्पाइसी हे नथिबा दरकार। एंड आउ गोटे जो होची आपण शोइबा टाइमिंग ठीक रखिबे रहिले आपण कोन हबो आपनकर स्लीप साइकिल ठीक रहइबो तो आपनकर निद भी ठीक ठाक आसीबो। एडा कहती स्लीप हाइजीन। आ परे जदि आपनकर घुंगुड़ीर समस्या टिके कम रहिला कि दूर रहिलानी तेबे आपण ईएनटी डाक्टर को परामर्श नियंतु। सेथिर आपनकर एंडोस्कोपी आउ पॉलीसोनोग्राफी करला परे जो डिफेक्ट थिबो से अनुसार तार मेडिकल ट्रीटमेंट अछि तार सर्जिकल ट्रीटमेंट अछि तार केतरा डिवाइस भी अछि जोटा कि आपण यूज करले एडा कंप्लीटली भल हो जिवो। आ गोटे अछि फिजियोथेरापी ताकू कहती मायोफंक्शनल थेरापी सेटा होची घुंगुड़ीर फिजियोथेरापी। सेटा भी केतटा टेक्निक अच्छी सी थेरापी कले कौन हम पार्टीर जो मांस गुड़ाक थाए शिथिल होता है से गुड़ाक टाण होटे स्टिफ होगले कौन हम आप शोले आ थरबनी कंपन हेनी से भी घुंगुड़ी कमिज। मु लास्ट को कहूँ चाहूँगी घुंगुड़ी हूँ गोटे बहुत कमन प्रॉब्लम एवं होगला कहीं सेडेंटरी लाइफस्टाइल जो एटा कोविड पर मुझे देखी बहुत बढ़ीगला आम क्लिनिक को बहुत आसुँच। आ ट्रीटमेंट अच्छी कंप्लीटली क्योर हो पार लोक मान आइडिया अच्छे से घुंगुड़ी रही क्योर हो पारनी से ठीक नुहे सर। तो आपड़ जदि अच्छी आप डाक्तर को परामर्श करूँ ट्रीटमेंट करूँ। धन्यवाद।